अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इजाज़ अहमद, मेरे चैनल का नाम है इजाज़ अहमद किचन। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे अल्लाह की रहमत और फजल करम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मैं भी ठीक हूँ अल्लाह की रहमत और फजल करम से। जैसे कि जद्दा में जो है बहुत तेज़ किस्म की बारिश हुई है, तो अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। काफ़ी सारा बहुत सारा नुकसान हुआ है सऊदी अरब जद्दा में, तो उसकी वजह से थोड़ी सी ठंड भी हो गई है। तो हम सब दुआ करें कि अल्लाह पाक जो है सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं न्यू और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। बारिश जो है बढ़ती चली जा रही है माशाल्लाह। खैर की बारिश हो अल्लाह करे। ये देखें जी, जद्दा में जो है बहुत ही तेज़ किस्म की बारिश हो रही है, अल्लाह खैर करे। लेकिन गाड़ियाँ जो है अभी स्लो जा रही हैं। बारिश बहुत ज़बरदस्त बारिश हो रही है जद्दा में। सुबह का टाइम है, 7:30 बज रहे हैं। माशाल्लाह देखिए अल्लाह की रहमत बरस रही है, बहुत सालों बाद बरस रही है माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये देखिए जी अल्लाह की रहमतें और बरकतें माशाल्लाह, अल्लाह की रहमत बरस रही है ये माशाल्लाह तबारकल्लाह। जद्दा में बहुत ही प्यारा मौसम है माशाल्लाह। ये देखिए बादल भी गरज रहा है। टाइम है माशाल्लाह, जद्दा में जो है बारिश हो रही है माशाल्लाह। खतरनाक बारिश हो रही है यहाँ पूरा मसला भर गया है। सोडे के अंदर भी पानी आ रहा है थोड़ा थोड़ा। तपलियाँ तो हम लोग यहाँ डाली हैं। देख रहे हो
जो है घुमाने वाला डब्बा, कचरे वाला डब्बा, उसको जो ये कश्ती बना के